वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल घर की रसोई। मैं बना रही हूँ आलू और केले का चक्का, जो बिहार में बनता है। मैंने लिया है लहसुन और लाल मिर्च का पेस्ट, उसमें डाला है बेसन। उसके बाद मैंने डाले हैं थोड़े मसाले जैसे कि हल्दी, काली मिर्च और जीरा पाउडर। उसके बाद थोड़ा नमक स्वाद अनुसार। उसके बाद मैं डालूँगी इसमें पानी से इसको घोल लेंगे। पानी डाल के उसके बाद मैं थोड़े तेल गरम करूँगी। उसके बाद इसको मिला के तेल में इसको फ्राई करूँगी। फिर उसको अच्छे से पका के फिर ये हो जाएगा हमारा गर्मा गर्म चक्का तैयार।